क्या कर रहे हो? सब्सक्राइब का बटन दबा दो प्लीज और घंटा भी दबा दो। ओके बाय। गाइस आज हम यहाँ पे अनबॉक्सिंग करने वाले हैं पावर बैंक की। और यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि ये पावर बैंक आपको परचेस करना चाहिए नहीं करना चाहिए। और ऑल्सो ये वाला पावर बैंक है जो सिर्फ 500 रुपीज़ के अंदर आता है, तो डेफिनेटली एक वर्थ बाय हो सकता है आपके लिए। बिकॉज सभी फैसिलिटी जो भी फीचर है यहाँ पे सभी बाकी सारे पावर बैंक में आता है, वो सभी फीचर यहाँ पे इस पावर बैंक में आपको मिल जाते हैं। तो मतलब ये पावर बैंक आप परचेस कर सकते हैं। और एक चीज़ बात की अमेजोन या फ्लिपकार्ट से परचेस कर सकते हैं, बट अगर यहाँ पे अमेजोन या फ्लिपकार्ट पे कुछ बिग बिलियन डेज या फिर कोई भी अमेजोन के जो भी ग्रेट इंडियन सेल चलते हैं वहाँ पे उसके चलते अगर आप इस पावर बैंक को परचेज करेंगे तो आपको और भी यहाँ पे अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो मतलब जिस प्राइस पॉइंट में ये पावर बैंक अवेलेबल है उसे आप परचेज कर सकते हैं। और सभी फीचर्स यहाँ पे अवेलेबल है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपको 2 चार्जिंग आउटपुट पोर्ट मिलते हैं। ऑल्सो यहाँ पे माइक्रो यूएसबी पोर्ट और चार्जिंग इंडिकेटर भी शो करता है। ऑल्सो टाइप सी पोर्ट भी यहाँ पे अवेलेबल है। मतलब सभी कुछ यहाँ पे इसके अंदर मिल जाएगा। और जो पावर बैंक कैपेसिटी है वो 10,000 mAh की बैटरी बैकअप यहाँ पे पावर बैंक की कैपेसिटी है, तो इसे आप डेफिनेटली परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक ऑनेस्ट रिव्यू दूंगा, पूरा यहाँ पे पावर बैंक का रिव्यू दूंगा। और जो भी यहाँ पे पावर बैंक लेने का सोच रहे थे उन लोग को पूरी यहाँ पे गाइड मिलेगी पावर बैंक के लिए। तो डेफिनेटली वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सो व्हेनेवर आई अपलोड न्यू वीडियो यू विल गेट इंस्टेंट नोटिफिकेशन ऑफ माय न्यू अपलोड्स। ऑलराइट, तो ये जो है पावर बैंक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये वाला पावर बैंक यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हो। ऑफिशियल प्राइस जो है वो अराउंड 2499 की है, बट ये आपको लेस देन 500 में मिल जाएगा अमेजोन या फ्लिपकार्ट से, जिसे आप यहाँ पे परचेस कर सकते हैं। सो यहाँ पे सब कुछ स्पेसिफिकेशन यहाँ पे आप लिखे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 10,000 mAh की यहाँ पे बैटरी कैपेसिटी है पावर बैंक की। और ड्यूअल यूएसबी चार्जिंग आउटपुट पोर्ट है, मतलब एक साथ 2 फ़ोन को आप चार्ज कर सकते हैं। ऑल्सो यहाँ पे ड्यूरेबल पॉलीमर बैटरी है यहाँ पे। और ये जो पावर बैंक जो आता है यहाँ पे वो है यूएसबी चार्जिंग आउटपुट 2.1 एम्पियर के साथ। ऑल्सो यहाँ पे आप अपने पावर बैंक को, अगर आपके पास टाइप सी का पोर्ट यहाँ पे है, मतलब आपका फ़ोन टाइप सी सपोर्ट करता है, और अगर आपके पास टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट है तो उससे आप अपना पावर बैंक भी चार्ज कर सकते हैं। और माइक्रो यूएसबी यहाँ पे है, तो माइक्रो यूएसबी ये पावर बैंक को चार्ज कर सकते हैं। और ये यहाँ पे एलईडी चार्जिंग इंडिकेटर भी यहाँ पे है, तो मतलब आपका पावर बैंक कितना चार्ज है यहाँ पे वो भी यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और नीचे यहाँ पे कुछ टेक्निकल स्पेसिफिकेशन यहाँ पे लिखे हुए हैं कि 10,000 mAh का पावर बैंक है, USB टू चार्जिंग पोर्ट एंड सेम। और एक चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो है वो चार्जिंग टाइम अराउंड 6 to 8 आवर्स तक का चार्जिंग टाइम ले लेगा। तो मतलब टाइम तो यहाँ पे डेफिनेटली पावर बैंक को तो लेगा। ऑल्सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 180 डेज की वारंटी यहाँ पे मिलेगी आपको। तो मतलब वर्थ बाय पावर बैंक है। यहाँ पे आप देख सकते हो मेड इन इंडिया, मतलब पावर बैंक भी इंडिया के अंदर ही बना हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो मॉडल नंबर PP11 पॉलीमर पावर बैंक 10,000 mAh की बैटरी कैपेसिटी है। एंड सेम यहाँ पे ब्रांड नेम लिखा हुआ है। और 2 कलर वेरिएंट में आपको मिलेगा यहाँ पे ब्लैक और रेड। सो यहाँ पे मेरे पास जो है वो यहाँ पे ब्लैक कलर का है, तो फटाफट इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने इसको पैक को ओपन कर लिया है। तो पहले जैसे आप यहाँ पे बाहर निकलेंगे आपको कुछ यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स मिलेंगे। फर्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ गाइड्स यहाँ पे है, ये कुछ आपको शो करेगा कि कैसे मतलब आपको चार्ज करना है ऑल दैट। यहाँ पे हिंदी में भी मिलेगी और इंग्लिश में भी मिलेगा। ऑल्सो यहाँ पे कुछ यहाँ पे लिखा है, पता नहीं ये क्या है। और ओके, सो यहाँ पे एम्बर का जो कुछ और भी प्रोडक्ट यहाँ पे अवेलेबल है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल स्मार्ट वॉच, कार चार्जर एंड स्मार्ट केबल, हेडफोन एंड ऑल दैट। सो इसे सब साइड पे रखते हैं यहाँ पे अभी। और मेन जो है वो यहाँ पर पावर बैंक यहाँ पे देख सकते हैं, उसके पावर बैंक हम बाहर निकाल लेते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल। और ये जो पावर बैंक है इसको साइड में रखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो इसके साथ चार्जिंग के लिए केबल भी मिलेगा जो कि इंक्लूड ही होगा बॉक्स के अंदर, जिसे यहाँ पर मैं निकालता हूँ। तो सभी चीज़ को साइड पे रखते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल। और जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो वाला पावर बैंक है जो कि
ब्लैक कलर का अवेलेबल है। यहाँ पे पावर बैंक यहाँ पे देख सकते हो, सेम चीज़ यहाँ पे मेंशन की हुई है, मॉडल नंबर एंड कैपेसिटी, आउटपुट एंड ऑल दैट। और ये जो पावर बैंक है, ऑल्सो यहाँ पे जो आपको चार्जिंग का केबल यहाँ पे मिलता है, जो कि यहाँ पे माइक्रो यूएसबी आपको मिलेगा, जिससे आप अपने टिपिकली फ़ोन जो होते हैं माइक्रो यूएसबी वाले, जिससे आप चार्ज कर सकते हैं। और अगर आपके फ़ोन में टाइप सी का सपोर्ट है तो अगर आप टाइप सी वाले हैं तो टाइप सी भी यहाँ पे आपको केबल जो मतलब अपने फ़ोन का केबल से इसे आप चार्ज कर सकते हैं। सो ऑल्सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 2 चार्जिंग के पॉट यहाँ पे दिए गए हैं, मतलब आप अपने एक साथ 2 फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं। मतलब सिंपल है कि आप अपने फ्रेंड को भी अगर चार्ज करना चाहता है तो उसको भी आप शेयर कर सकते हैं। ऑल्सो यहाँ पे आप देख सकते हो टाइप सी का चार्जिंग इन है, मतलब यहाँ पे क्या ये जो चार्जिंग आप ये जो पावर बैंक को चार्ज करना है तो टाइप से भी चार्ज कर सकते हो, और ऑल्सो यहाँ पे माइक्रो यूएसबी से भी चार्ज कर सकते हो। मतलब कोई इशू नहीं है, आप कहीं पे भी हो, अगर किसी के पास अपना चार्जर नहीं लाया तो किसी का भी चार्जर लेके चार्ज कर सकते हो। टाइप सी से भी चार्ज कर सकते हो पावर बैंक को, और माइक्रो यूएसबी से भी चार्ज कर सकते हो। ओके सर, यहाँ पे आप देख सकते हो डिज़ाइन है कुछ इस तरीके से है, मतलब कुछ ठीक ठाक है डिज़ाइन तो, बट जो मटेरियल यहाँ पे यूज़ किया है उन लोगों ने, मतलब एकदम चुम्बेश्वरी मटेरियल है। यहाँ पे आप देख सकते हो एकदम सॉफ्ट फील होता है, मतलब अपने हाथ में अगर पकड़ा भी होगा तो आपको पता ही नहीं चलेगा, मतलब एकदम ग्रिपी मिलता है यहाँ पर एकदम। तो एकदम आपको स्मूथ स्ट्रक्चर यहाँ पे मिलेगा, मतलब जो मटेरियल है वो एकदम अच्छा वाला मटेरियल यहाँ पे यूज़ किया है। यहाँ पे से आपको एक पावर बटन मिलेगा, जिससे आप इसकी चार्जिंग मतलब कितना कैपेसिटी बाकी है पावर बैंक की, कितना चार्ज है वो चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको चार्जिंग के लिए इंडिकेटर भी मिलेगा, और आपका पावर बैंक कितना चार्ज है वो भी यहाँ पे शो करेगा। तो जैसे आप पावर प्रेस करोगे आप यहाँ पे बटन, तो यहाँ पे आप देख सकते हो 75% चार्ज है यहाँ पे। तो इसलिए ट्रीन लाइट जो है वो यहाँ पे अभी ऑन हुई है, और मतलब ये आपको चार्जिंग के लिए भी दिखा देगा। एंड ये साइड में यहाँ पे कुछ नहीं है, मतलब पीछे भी कुछ नहीं है, नीचे भी कुछ नहीं है। तो मतलब ये जो है वो पावर बैंक है यहाँ पे। और एक चीज़ यहाँ पे जो मेन हाईलाइट यहाँ पे इन लोग ने किया है पावर बैंक का, जिसे आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, इंटेलिजेंट सिंगल चिप दैट कंट्रोल्स द पावर टू अवॉइड ओवर चार्जिंग। तो यहाँ पे ओवर वोल्टेज और ओवर चार्जिंग को, ये दोनों को प्रोटेक्ट करेगा। अपने फ़ोन को भी अगर चार्ज करोगे तो ये पावर बैंक उसको प्रोटेक्ट करेगा, और अगर आपका चार्जर में कोई इशू है तो चार्जिंग के टाइम ये उसे भी यहाँ पे प्रोटेक्ट करेगा। उन लोग ने यहाँ पे इंटेलिजेंट चिप यहाँ पे लगाई है, तो ये एक एडवांटेज यहाँ पे हो सकता है। तो यहाँ पे सब कुछ आपने देख लिया है, रिव्यू भी देख लिया है। तो यहाँ पे मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि ये जो प्राइस पॉइंट में अवेलेबल है, जिसे आप डेफिनेटली परचेस कर सकते हैं, ये अफोर्डेबल प्राइस में अवेलेबल है। तो अगर आप चाहें तो इसे परचेस कर सकते हैं। और नीचे बेस्ट बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दी है, तो यहाँ से परचेस कर लीजिएगा, क्योंकि लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। ऑल्सो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, और सभी अपने फ्रेंड्स को ये वीडियो शेयर कर लीजिए, जो भी पावर बैंक लेना चाहते हैं या फिर जो भी पावर बैंक लेने का सोच रहे हैं उसको आप ये वीडियो शेयर कर दीजिए, ताकि उन लोग को भी ये गाइड मिल जाए और वो यहाँ पे पावर बैंक अगर लेना चाहे तो ले सकता है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, और मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए ऑलवेज कीप स्माइलिंग। ऑलराइट, सो ये वाला जो पावर बैंक है, या अगर आपको ओके, तो यहाँ पे आप